हाय फ्रेंड, आज हम लोग क्या बारिश हो रही है, मैं नहाया हूँ और ये सुल्तानपुर में बारिश, इसी में हम लोग नहाए। और वाओ देखो तो इतना सारा बारिश, क्या मौसम है, क्या मौसम है। ए भैया तू कैसे, और देखिए ये है माँ, ये है मेरा छोटा सा बबुआ और ये है काट के भैया। अब देखो क्या हालत है, भैया जिद कर रहा है कि मैं नहा लूं। हम लोग नहा रहे थे पहले ही, तो ये बारिश अब तेज हो रही है, बहुत बारिश हो गया। बस बाय बाय टाटा, सी यू,